पैसा कैसे कमाएं? नंबर 1, एकदम अमीर होने के बारे में कभी ना सोचे, लेकिन माइंडसेट अमीरों वाला रखे। नंबर 2, हमेशा जीरो से शुरुआत करें। सोचे कि सबसे पहले 1000 कैसे कमाए जाए और उससे 10,000 कैसे कमाए जाए। नंबर 3, जिस चीज में आपको इंटरेस्ट है उसमें एक्सपर्ट बने। नंबर 4, शुरुआत में कभी रिजल्ट के पीछे ना भागे। नंबर 5, लोगों से अच्छे संबंध बनाएं और अपना नेटवर्क फैलाएं। नंबर 6, जिस काम में आप माहिर हो उसे कभी फ्री में ना करें।